तो दोस्तों इस गेम में आपको करना कुछ नहीं होता है, सिर्फ इस रिंग में ज्यादा से ज्यादा समय लटके रहना होता है। जो कई ऐसा करके दिखा पाएगा उसको एक न्यू चमचमाती हुई स्कूटी दिया जाएगा। और यह बात सुन के पूरे गांव के लोग आते हैं इस गेम को खेलने के लिए, और यह लोग सबसे पहले आते हैं और इन लोगों के बीच बहस चालू हो जाता है और एक दूसरे को बोलते हैं कि आज तो मैं यह स्कूटी जीत के ही जाऊंगा। और कुछ समय बाद यह बंदा खीर जाता है और इसके साथ यह आदमी भी गिर जाता है। और दोस्तों इन दोनों में से लास्ट में कौन जीतेगा यह देखने से पहले आप इंडिया से हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। लास्ट में तो यह बंदा इस गेम को जीत जाता है, मतलब गजब यार।